आज हम ये आइसक्रीम गिफ्ट के बॉक्सिंग करते चलेंगे। ये हमारी कार टिक टिक टिक। इस कार्ड में हम आइसक्रीम बेचेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहले ये है कोन, इसको ऐसे काटा। हम यम्मी यम्मी बिस्किट्स हम ये है फ्रेंच फ्राइज, इनको खाते हैं, पैकेट पर निकाल लेते हैं। अब है ये आइसक्रीम और दूसरी पर है ये वाली आइसक्रीम। ये और ये है दूसरी आइसक्रीम और ये है येलो आइसक्रीम और ये है टोस्ट। बाय बाय।